अरे अरे भाई भाई, जो चोर गाड़ियों को चोरी करके ले जा रहा है, आज उनके गाड़ियों का एक्सीडेंट होगा। आओ देखते कि कौन सा गाड़ी का एक्सीडेंट होगा, तो वीडियो को पूरा तक देखिए दोस्तों। लगता है यही गाड़ी चोरी की है, लेकिन इसे देखने से पहले बेटा मुझे देखने पर इग्नोर मत करना। जो भी इस बार एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, पर मेरा भी एक काम करना होगा। इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, और इस वीडियो को अपने 5 दोस्तों को शेयर करना होगा, और जाते जाते कॉमेंट में माँ सरस्वती लिखना। अरे अरे भाई, इस गाड़ी का तो पापड़ ही बन गया दोस्तों।